रवि एक छोटा लड़का था जो शहर की सड़कों पर अकेला घूमता था। एक दिन उसे एक घायल कुत्ता दिखा जो सड़क के किनारे पड़ा कराह रहा था। रवि ने बिना सोचे समझे अपने पुराने रुमाल से उसके घाव को साफ किया और उसे अपने छोटे से घर ले आया। कुत्ते की आंखों में डर था, लेकिन धीरे धीरे उसने रवि पर भरोसा करना शुरू कर दिया। रवि ने अपने बचाए हुए पैसे से कुत्ते के लिए रोटी खरीदी। हर दिन वह उसे सहलाता, प्यार करता और उसके घावों को धोता। कुछ हफ्तों में कुत्ता पूरी तरह ठीक हो गया और उसकी पूंछ हिलाने लगा। एक रात जब रवि सो रहा था तो घर में आग लग गई। धुआं और आग तेजी से फैल रही थी। कुत्ते ने भौंक कर रवि को जगाया। वह दरवाजे पर पंजे मारने लगा। रवि तुरंत जागा और बाहर भागा। लोगों ने आकर आग बुझाई। रवि ने कुत्ते को गले लगा लिया। उसकी आंखों में आंसू थे। उस दिन उसने समझा कि इंसानियत सिर्फ इंसानों तक सीमित नहीं होती, यह हर जीव के लिए होती है। अगर आपको ये कहानी पसंद आई, तो और भी मजेदार कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।